माशाअल्लाह जी, देखें जी मेरा एक और गिफ्ट भी आ गया जो कि रमज़ान में कॉम्पिटिशन हुआ था डिपिट का। इसकी बहुत सारी सॉसेस का मैंने यूज़ करके और जो है रेसिपीज़ तैयार की थी और फिर अल्हम्दुलिल्लाह कॉम्पिटिशन विन किया और फिर मैंने अपना विन किया हुआ गिफ्ट भी रिसीव कर लिया है। दोस्तों कुछ भी फ्री में नहीं मिलता, आपको मेहनत करनी पड़ती है और जब आप मेहनत करते हो ना तो अल्लाह पाक आपको आपकी मेहनत का सिला ज़रूर देते हैं। मैं कुकिंग में मेहनत करती हूँ, मेरी पोस्ट आप लोग देखते ही हैं बड़े और अल्हम्दुलिल्लाह फिर उसका सिला भी मुझे अल्लाह ताला देते हैं। तो ये इसके वारंटी कार्ड वगैरह हैं। तो दोस्तों मैंने कभी गरूर नहीं किया, ये सब मेरे अल्लाह पाक का करम है, जो दे सकता है वो मुझसे ले भी सकता है, गरूर कभी इंसान को नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों मैंने विन किया है डिपिट की तरफ से वेस्ट पॉइंट का हैंड ब्लेंडर जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है, ज़बरदस्त गिफ्ट भेजा है डिपिट, थैंक यू सो मच।